इतना धीरे क्यों बोल रही हो? थोड़ा तेज बोलो, आवाज नहीं आ रही है। मैं धीरे नहीं बोल रही हूँ, मेरी आवाज़ ही ऐसी है। हाँ, मैं नहीं बोल सकती धीरे, मेरी आवाज़ ही ऐसी है। लो अपना सामान। ये 2 गिलास किस लिए? एक तुम्हारे लिए, एक मेरे लिए। आज मैं भी पीऊंगी। आज तो मजा ही आ। हेलो, हाँ भाभी, मैं चूल्हे पर रोटी बनाने जा रही हूँ। तो चूल्हे पर रोटी बनाने जा रही है, प्रचार कर रही है सब में। दीदी क्या बैठ गया? दीदी क्या बैठ गया? आओ आओ उल्टी ना रहो, सुविधा है। पानी गिर रहा है। बस। हाँ
पड़ोस वाली आंटी, आज मैं चूल्हे पे खाना बनाने जा रही हूँ, गैस खत्म हो गई। आप बोलती हैं कि मुझे चूल्हे पे खाना बनाना नहीं आता। कर सकते हो नहाने के लिए कहीं है, कोई नहाने तो लो अपना सामान। ये 2 गिलास किस लिए? एक तुम्हारे लिए, एक मेरे लिए। आज मैं भी पीऊंगी। आज तो मजा ही आ। कहती है ना कि मैं चूल्हे पे खाना नहीं बनाती, मैं चूल्हे पे खाना बनाने जा रही हूँ। हाँ, आज मैं चूल्हे पे खाना बनाने जा रही हूँ बहना, मुझे टाइम नहीं है। हाँ मम्मी, मैं चूल्हे पे खाना बनाने जा रही थी, गैस खत्म हो गई है। ठीक है, एक दिन चूल्हे पे बना ले ऊपर जाके। चलो आज तो मुझे चूल्हे पे खाना बना पड़ेगा। हाँ, पहले जरूरी काम तो कर लेती हूँ। अरे यार, खाना कैसे बनाऊंगी, आज गैस खत्म हो गई। आज गैस खत्म हो गई, मैं खाना कैसे बनाऊंगी। अभी भी मैं चूल्हे पे खाना बनाने जा रही थी, गैस खत्म हो गई है। हाँ पापा, आज मुझे चूल्हे पे खाना बनाना पड़ रहा है, गैस खत्म हो गई है। रात में बाल उल्टी कर दी और पूरे में झेल के गई। मैं को चपर चपर में बाल तो सही है, तो कैसे हो? अरे बाके मैं आता हूँ, हमारे मुर्गा खा लो बाकी बिस्वेला में दद्दो बाबा से उल्टी गई है। बिस्वे ले रही है वाके, सही कह रहे हैं। वैसे मैं पंटी नहीं होती, बिस्वे ले गई है वाके। आलू की रोटी आगे दोनों आ रहे जी, तुम्हें देख जल्दी जल्दी क्या खा रही है, आराम से खा लियो, और अटक जाओ। मैं बिना नौता की आई हूँ तो मैं खावे की पड़ रही है धरू में तो। यार कौन है रे? बस बहुत है। कब दीजिए दोनों की कैमरा बंद कर। मुझे तो पीने में ही अच्छी लगती है, पीने में ही ठीक है। क्यों, तुमको इंग्लिश बोलने में अच्छी लगती है या पढ़ने में? देखो सारे मेहमान दिया जाने वाले हैं हमारे।
कहाँ ये सुनो हैं कौन है सब जाने वाला है। वीडियो बना नहीं है हमना खेल रहा है भाभी रोकी नहीं रही है हमको चलो वीडियो बना रही जले बराबर बात बाद में तो बना ही नहीं पाई। बात में तो बात ही दे रही है चलो तो चल रहा है घूम जाए आज तो घूमने चलेंगे अपन ककन मड़ रुक जाओ तेरे रोकोते हिंदी ककन मड़ तो देख आए देखे तस्वीर आए तो देखे आए हमारी तो सो ही रही है उठी ना ने अरे अंधे बेटे पैसा ही है हटो आए गाइस ये सब चले जयंती बल्लावत तेला जयंती बल्लावत तेला खजाने देख ना पाई जुमाड़ी देख लो पैसा गंडा ये नत्ते में पीछे तो देखो गाइस ये लड़की को पैसे मिल गए हैं तो पैसे गिनती जा रही है गिल्ला गिल्ला जल्दी गिल्ला मैं तो जन्म कारण में आई तो दूध भाई ने नाम कर तो बोतल लिया मौसी के जाते बोतल लाना मौसी हेलो गाइस ये काम का जो घर है ना वो है हमारा जो लेडीज बैठी है ये एटीएम लगा हुआ है कपाला तन दे और बासन साफ करके तो कितना झाड़ू मार लगा ले बासन में और ये हमारा जो है गाँव का और ये है एक हॉल इसमें रखा है ये कंप्यूटर वाला सारा सामान और एक हॉल इधर भी है गाइस मैं बता दी थी तू लगाओ मोबाइल में मैं मोबाइल देख रही हूँ कहाँ आएगा पिटिया को फिर आप देख रहे हो ये हमारा हॉल और ये भी सो रहा है बंदा और ये हमारी फ्रिज और देखो ये मशीन जो है बंद हो चुकी है कपड़े धुल रहे हैं पता नहीं लाइट गई अभी नहीं गई अभी चल रही है मशीन बाथरूम में ठीक है ना और एक ये कमरा है
ये मेरी जेठानी जी का कमरा है और ये मेरी एक और जेठानी का कमरा है, क्योंकि अभी बिस्तर लगे हुए हैं। रात में गेस्ट आए थे तो उस चक्कर में देखो ये भी बिस्तर है। और सामने ये देखो किचन है हमारे, देखो किचन। और एक कमरा ये है और ये थेरेपी वाली मशीन है, ये वाली जिस पे अपन लेट के थेरेपी करते हैं। ठीक है, और चलते हैं हम देखते हैं। ये देखो क्या हो गया है। और ये जो है हमारा एक और वाला हॉल है, इसमें जंप करने का सामान रखा है। और ये है एक कमरा ये है, तो यहाँ पे हमारी सानवी जो है सो रही है अभी। और ये है चूल्हा, ये हमारी क्या कहते हैं इससे, देखो ये सब कितना गंदा पड़ा हुआ है गाइस, देख पा रहे हो आप। चूल्हा वगैरह सब बिखरा पड़ा हुआ है, क्योंकि अभी घर में गेस्ट आए थे। ये मयूर रहा है, ये जो है वो रखे हैं गेहूँ के और सरसों के कट्टे। और देखो गाइस कितने सारे बर्तन डले हुए हैं साफ करने के लिए, क्योंकि लाइट नहीं आई गाँव में, इसलिए। तो गाइस ये देखो आप देख रहे हैं बाथरूम बनी हुई है। नहीं सर, ना कल जाएंगे ना जा रहे हो, कह रहे अब कहा देगी अब जाएंगे। वैसे क्या करके आएंगे, अच्छा बढ़िया ना होंगे। देखो ये कमरा है, ये भी गंदा पड़ा हुआ है सारा, क्योंकि गेस्ट आए थे घर पे तो गंदा करके चले गए। और ये बाहर है, बाहर का गेट है। और ये देखो गेट लगा हुआ है। और ये देखो बाहर जो है गाड़ी रखी है, अभी 2 गाड़ी और है तो वो है नहीं है। आओ बस निकालते। तो गाइस ये सामने जो तिवैया बनी हुई है, जिसमें हमारी भैंस बनी है। तो गाइस आप देख रहे हैं ये गाड़ी रखी है बुलेरो, एक बलेनो है अभी है नहीं है, ड्यूटी का है। और एक अल्टो है वो भी है नहीं है। ये वहाँ तक सारा हमारा ही है पूरा एरिया। तो ये है हमारा घर। तो मैं एक बार फिर आपको दिखाती हूँ स्टार्टिंग से। ये है पीछे वाला, तो पीछे वाले से मैं स्टार्ट करती हूँ जाना, आप देखिए। तो ये देखो मैं जाती जाऊँगी, आप देखते रहना गाइस। ये देखो ये सब क्या कर रही है लेडीज। अब मैं आपको बताती जाऊंगी सारा घर। ये देखो इतना सारा काम होता है गाइस इधर, बहुत ज़्यादा, आप देख पा रहे हो। अभी मैं जाती जा रही हूँ, रुकी नहीं हूँ, मशीन चल रही है, इसमें कपड़े साफ हो रहे हैं। अभी आ गया अपना बाहर का जो है सामने वाला। तो मैं आ चुकी हूँ सामने, ये हमारा बाहर का नज़ारा। ये ATM लगा हुआ है घर पे। तो आप देख लिया आपने मेरा सारा घर। तो मैं ये वीडियो को बंद करती हूँ गाइस, क्योंकि थोड़ा काम कर लूँ घर में से गाइस। मेहमान जो है गए हैं तो सारा घर जो है गंदा पड़ा हुआ है। तो मैं ये देखो मेरे कपड़े धुल रहे हैं, तो कपड़े को बाहर निकालती हूँ बस। देख लिया आपने मेरा घर। तो गाइस आपको मेरा घर कैसा लगा तो प्लीज़ कमेंट में मुझे बताना ज़रूर। ये देखो। तो हेलो गाइस, आपको मेरा घर कैसा लगा तो प्लीज़ कमेंट में मुझे बताना ज़रूर कमेंट करके मुझे बताना ज़रूर। आपको मेरा घर यानी कि मेरा हाउस कैसा लगा तो प्लीज़ कमेंट करके बताइए ज़रूर। मेरी ससुराल आपको कैसी लगी। तो चलिए गाइस, और ये मोबाइल कोई मामूली मोबाइल नहीं है, ये एप्पल का मोबाइल है, आप देख पा रहे हो, ठीक है। तो गाइस ठीक है, अब मैं थोड़ा सा कपड़े धो लूँ, क्योंकि 2 दिन से कपड़े नहीं धोए, लाइट नहीं थी उस चक्कर में। कहाँ है ना, ये तो बहुत मिले ये को पन्नी में भरे भर आए करी
ये देखो भैंस के लिए बाट, ये देखो मधु के लिए बाट बनना है। ताप लो। कल जा रहे हैं बताओ, सोमवार ना जा रहे हो लम्बो खिंच रहा है सोमवार को बिल्कुल। तो गाइस हम बैठ चुके हैं चूल्हे पे तापने के लिए। ये मधु के चूल्हे पे तापने के लिए। तो ठीक है गाइस, ठीक है मैं बंद कर रही हूँ। तो हेलो गाइस, ये लोग सब हमारे घर पे आए थे मेहमान, जो अभी जाने वाले हैं। अभी उनकी विदाई हो चुकी है, शादी में आए थे सब लोग। गाइस आप सभी देख सकते हैं ये अपने अपने घर जा रहे हैं, ये सारे जा रहे हैं। और बामोर का करूँ मैं तो कौन आना थी, मैं कौन के यहाँ जाऊँ, ना तो बाप ना मैयो ना भैया ना भौजाई। मैं तो मोड़ी मोड़न के ब्याह बनौरे कैसे होंगे, वो तो लग रही है बिना बात बचन के ब्याह करने पड़ेंगे। चलो ना बता उधर फेंक दो। नहीं ना, मम्मी से बोल दो, पापा से बोल दो, एक दे सोना को दे। पापा बोल दो, एक दे क्या इसको बोलो, पकड़ पापा ले, बोल दो माई से दे दे। कर दइए कर करके पानी भरा हुआ। ईसु मोबाइल पे मम्मी तू पकड़ लेना, पकड़े हो नहीं ले पाऊंगी। नहीं माचिस ले ली। इधर उन तो कर रहा है, इधर आओ जा। पापा उधर फेंक दूंगा। ये यहाँ मत चलाना, वहाँ चलो। हाँ उधर ही फेंक दूंगा। पापा की पूजा हो रही है। क्या कर रहे हैं? नीचे फेंक देना। नीचे क्यों फेंक यार, दो ही फूटे बस, मैंने तो 3 डाले थे। तुमने मोबाइल थोड़ा पास में लाइए। पूरी ना देख रही थी। अब मैं अपना फोड़ है क्या? हाथ में ना चल जाएगी, ध्यान रखना। हाथ में मुनी मुनी सब चीज़ है, ध्यान रखना। तो खत्म ही हो गए। वही में दरिया पकड़ लिए थे। लेट है यार, तो मेरी दिन से पटाखे तो चल रहे हैं, बाहर निकाले नहीं अभी ऊपर की चलता जल्दी करो, अब वाली नहीं करो लेट। सुनो इससे देख, इससे क्या हुआ? लगा दो पहले बता दी, फिर फोटो ले लेना। हेलो दोस्तों, तो हम आए हैं प्रवीण भैया और सुजाता भाभी के यहाँ पे। इनके 8 लाख फॉलोवर्स कंप्लीट होने की खुशी में मैं लाई हूँ इनके लिए लड्डू। तो आप सब लोग भी लड्डू खाइए 8 लाख फॉलोवर्स होने की खुशी में। तो जल्दी जल्दी आइए सभी लोग, भैया को बधाई दीजिए और इनका मुंह
इनका करवाइए। ले करा ले या तो मैं इनको करा दूं। लो मैं इनका करा देती हूँ। बाहर लड्डू बहुत मस्त है, मैं मान लो।